Hi everyone and very warm welcome to this video. ये वीडियो बनाने का महसूस इसलिए हो रहा था क्योंकि मैं सुबह सुबह मेरे पास में मतलब घर के इतने पास नहीं है पर मैं गाड़ी से आती हूँ और आई यूज़ टू कम हियर फॉर वॉक डेली और मैंने सोचा कि कुछ दिन आया जाए, कुछ दिन महसूस किया जाए कि कैसी रहती है वॉक। और आप देख सकते हैं मेरे बाल उड़ रहे हैं इस वक्त क्योंकि बहुत अच्छी हवा आ रही है और नेचर में जाना मुझे बहुत पसंद है। सो आई रियली वांट टू से दैट अगर आपके घर के आसपास कोई गार्डन हो, कहीं ऐसी जगह हो जहाँ पे आप चल सको, जहाँ पे आप ऐसे घास में, ठंडी सी घास में चल सको और वॉकिंग ट्रैक्स पर चल सको, तो आई थिंक कहीं ना कहीं आप अपने बॉडी के लिए अवेयर होते हो और आपको एक अंदर से ऊर्जा मिलती है जिसे नाउ यू हैव टू डू समथिंग मोर लाइक एक क्रिएटिविटी आपके अंदर की जागती है, क्रिएटिव सेंसेस आपके ओपन होते हैं और आपको नयापन सा लगता है अपने साथ, अपनी बॉडी के साथ। एंड ये जो नयापन है ना, ये बहुत स्पेशल होता है क्योंकि नयापन तब आता है जब आप कंटिन्यूसली कहीं जाते हैं और महसूस कर पाते हैं कि एनवायरनमेंट आसपास है, नेचर आसपास है, सनलाइट जो आप देख रहे हो वो मेरे ऊपर आ रही है। सो एवरीथिंग इज़ लाइक दैट कि आई रियली फील ग्रेटफुल टू हैव दिस। अगर नियर बाई घर पे है या आपके आसपास के सोसाइटीज़ में अगर है तो यू शुड गो एंड इफ यू फील दैट पीपल हैं आसपास, अवॉइड देम, इट्स ईजी टू अवॉइड देम एंड कानों में ईयरफोन्स डालो and just walk, just spend some time in nature and you will feel the difference. I have to say this because I am feeling the difference and I'm getting more aware towards my body, towards my self and even मेरी creative side भी जाग रही है कहीं ना कहीं। मेरे ideas आ रहे हैं मुझे मेरे mind में and I'm not stuck. I feel open, my aura is opening and जितनी आप ऐसे ओपन सी जगह में जाते हो उतना ज़्यादा आपका ऑरा ओपन होता है और उतना ज़्यादा आपके अंदर पॉजिटिविटी आती है। सो जस्ट बी ओपन, टाइम निकालो अपने बॉडी के लिए, अपने माइंड के लिए, अपने लिए और चले जाओ ऐसी प्यारी सी जगहों पर और ख़ुद को ढूंढने की कोशिश करो और जिस दिन ये हो जाएगा उस दिन आपकी ज़िंदगी खूबसूरत से हो जाती है। तो आई थिंक इस वीडियो को बनाने का मेरा यही मकसद था, आपको ये मैसेज देना कि ज़िंदगी से प्यार करिए और ऐसे प्यारे प्यारे गार्डन्स में आया कीजिए, अवॉइड मत करिए, ये आप ही के लिए बने हैं और जितना आप इन सब का यूज़ करोगे उतना आप अपने लिए भी अवेयर होते रहोगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड स्टे ट्यून्ड, बाय।